यह तस्वीरें इंदौर की है, जहां पर इंदौर में एक साथ 12 स्थानों पर सायरन की आवाज सुनाई देती है और उसके बाद में ब्लैकआउट कर दिया जाता है। पेट्रोल पंप, घर और प्रतिष्ठानों की लाइट भी इस दौरान बंद रही। सड़कों पर लोगों की आवाजाही को भी रोक दिया गया। यहां पर मुख्य जितने भी चौराहे थे वहां पर लोगों को काफी देर तक रोका गया और उन्हें युद्ध के बारे में समझाया गया कि और अगर युद्ध होता है तो आपको किस स्थिति में और कैसे रहना है, इसका तरीका इस दौरान सिखाया भी गया। और इस दौरान लोगों ने अपने घरों की लाइट भी बंद रखी। चूटी और लाइट बंद करना, वो लाइट वो चूटी औरत वो लाइट नहीं बंद कर। कौन? वो वहाँ की लाइट जल रही है, बोल रहे पागल। अंदर की तो चलना, बाहर की बंद करनी है। अब दिख रही ना बाहर से।